show you that light always travel in a straight line. Okay, using this demonstration or after seeing watching this demonstration, you will able to see the light always travels in a straight line. Okay, I am incidenting a light ray here. लाइट जैसे भी जाए वो एक स्ट्रेट लाइन को फॉलो कर रहा है ना, स्मोक के पार्टिकल्स से वो इंटरेक्ट कर रहा है लेकिन फिर भी उसका बेंडिंग नहीं हो रहा है ना, लाइट का पाथ जो है वो चेंज नहीं हो रहा, द पाथ ऑफ लाइट इज नॉट चेंजिंग, इट इज ट्रेवलिंग इन अ स्ट्रेट लाइन. नो मैटर हाउ आई एम इंसिडेंटिंग द लाइट रे है ना, द एंगल ऑफ इंसिडेंस मे चेंज बट द light will always travel in a straight line. You can observe this. है ना, आप लोग देख पा रहे हैं सभी, है ना, light जो है एक हमेशा एक straight line में चलता है. इस चीज़ का एक demonstration आप लोगों के बीच ये है ना. Now who can explain that here what light means, the light is traveling on this medium, what phenomenon of light is taking place here? Tyndall effect. What is Tyndall effect? What is Tyndall effect? Can you say? Yes. I am able to see all of you due to which phenomenon of light? Who is saying reflection? Stand up please. Reflection. Some more students who are saying reflection, due to reflection I am able to see all of you. Any other student? Stand up. Now say. Refraction. He is saying refraction. Any other answer from other side? A little bit before. Yes. Speak loudly. Both reflection and refraction. Yeah. This is the another answer from. What is your name, please? Huh? Ritika. There is an answer from Ritika. I am able to see all of you because the phenomenon of light, that is refraction and reflection, both phenomenon. The phenomenon is reflection, but the condition is something different, है ना? Reflection, if we will say only reflection, then that will be the not a right answer. Okay. Sometime before I have demonstrated you that light I am incidenting on the wall, but it is not reflecting back. But I am able to see that pointer, that ray of light, which is striking on that surface. Okay. I am able to see all of you because the scattering of light, that phenomenon of light which can able us to see any object, any material or anything we can see or which we are seeing due to a scattering of light. Okay, if due to reflection I am seeing any object, then it is observable from only one side. From only one side. But I am standing here. You all of you in different positions, different angles. But all of you are able to see me, watch me. Are you able to see? Yes. What? Why? Because the light scattering of light. Because the scattering of light. Hai na? Sit down. बैठ जाइए, है ना?
तो ये जो है फिनोमेनन आप लोगों को हम दिखाएं, वो जो है लाइट का स्ट्रेट लाइन प्रोपगेशन को जो है वो दिखाता है ना। अब जो है हम लोग इमेज फॉर्मेशन की ओर जो है थोड़ा सा मूव करेंगे, है ना। नाउ वी आर गोइंग टू मूव टू द इमेज इमेज एंड ऑब्जर्विंग द इमेज। कन्वेक्स मिरर ऑलवेज फॉर्म अ डिमिनिश्ड इमेज, है ना। तो इसमें से आपको कौन सा मिरर में देखिए डिमिनिश्ड इमेज मिल रहा है? कन्वेक्स मिरर ऑलवेज फॉर्म अ डिमिनिश्ड इमेज, ऑलवेज, नो मैटर वेयर द ऑब्जेक्ट इज केप्ट, बट इट विल ऑलवेज फॉर्म अ डिमिनिश्ड इमेज। तो विच ऑफ देम इज फॉर्मिंग अ डिमिनिश्ड इमेज? इसमें बन रहा है, इसमें बन रहा, किसमें? राइट हैंड वाले में, इसमें डिमिनिश्ड इमेज बन रहा है? इसमें तो इमेज ही नहीं बन रहा है। क्या उल्टा? तुम किसी को नहीं दिख रहा है इसमें इमेज? किसी को इमेज नहीं दिख रहा है इसमें? इस ये कौन सा ये कौन सा है ये कौन सा है? ये कन्वेक्स है और ये है ना, ठीक है। तो ये एक कन्वेक्स मिरर है जो कि हमेशा एक डिमिनिश्ड इमेज को बनाता है, नो मैटर वेयर द ऑब्जेक्ट इज केप्ट, बट इट इज अ कनकेव मिरर। इन दिस द इमेज फॉर्मेशन टेक्स प्लेस ऑन स्क्रीन, है ना। फॉर द इमेज फॉर्मेशन, फॉर ऑब्टेनिंग द इमेज वी नीड अ स्क्रीन, ओके। तो नाउ यूजिंग दिस मिरर वी विल फॉर्म द इमेज वन बाय वन, है ना। ओके, अब रितिका तुम इस ऑब्जेक्ट को डिफरेंट डिफरेंट प्लेस पे रख के इसका इमेज फॉर्मेशन जरा बना के दिखाओ। सबसे पहले हम लोग ऑब्जेक्ट को रखते हैं फोकस, दिस इज द पोल, दिस इज द फोकस एंड दिस इज द सेंटर ऑफ कर्वेचर, है ना। सबको दिख रहा है यहाँ से? नहीं दिख रहा, सब खड़ा हो जाओ, सब खड़ा हो जाओ, सबको दिखेगा? आ जाओ थोड़ा सा इधर, मैं जो है ना थोड़ा दूरी बना के रहो, है ना, और लड़की लोग इधर आ जाओ, है ना, थोड़ा सा साइलेंस को मेंटेन करोगे तुम लोग, है ना। द ऑब्जेक्ट इज केप्ट एट बिटवीन पोल एंड द फोकस, है ना। और हम लोग जानते हैं कनकेव मिरर के पोल और फोकस के बीच में जब ऑब्जेक्ट को रखा जाता है तो इमेज कहाँ बनता है? इमेज वर्चुअल एंड इरेक्ट बनता है, जो कि स्क्रीन पर नहीं मिलेगा हम लोगों को, है ना, वो मिरर के बिहाइंड मिलेगा, है ना। तो देखो, और वह इमेज कैसा बनता है? मैग्नीफाइड इमेज बनता है, है ना। तो तुम लोग देख सकते हो कि इस ऑब्जेक्ट का एक मैग्नीफाइड इमेज यहाँ बन रहा है क्या? अब देखो तो जरा, है ना, वन बाय वन देखते जाओ और तुम लोग फिर आपस में अपने सीट में चले जाना, है ना, सबको देखने का मौका मिले। रितिका तुम देख पाई? देख लो इधर से। तो सर अपोजिट साइड में नहीं दिखेगा उसका? उधर तो अपर्चर है ही नहीं, अपर्चर उधर है ही नहीं, उल्टा दिख रहा? हाँ सर। कहाँ उल्टा दिख रहा? ये तो लव ऊपर की ओर जा रहा, उसमें भी इमेज में भी लव ऊपर की ओर जा रहा। नहीं, इन्वर्टेड इमेज नहीं बन सकता इसमें, उसका इमेज सीधा जा रहा, हम लोग का इमेज उल्टा हो गया। अच्छा, हम लोग तो उसके डिफरेंट पोजीशन में है ना, हम लोग को अपना इमेज नहीं देखना है, इस ऑब्जेक्ट का इमेज देखना है, ठीक है। नाउ आई एम चेंजिंग द पोजीशन ऑफ द ऑब्जेक्ट, दैट इज नेक्स्ट पोजीशन ऑफ द ऑब्जेक्ट विल बी व्हाट? फोकस। द नेक्स्ट पोजिशन ऑफ द ऑब्जेक्ट विल बी फोकस, एंड इन द केस ऑफ फोकस द इमेज विल बी फॉर्म्ड वेयर? इन्फिनिटी। द इमेज विल बी फॉर्म्ड इन इन्फिनिटी, है ना। तो इट विल बी
not observed on a screen or either any other places. Okay, means it will form on the infinity. Now we are going to see that the image will formed on the focus or not. Okay, take the object and let it place in the infinity. Okay, assume this is the infinity. Okay, in this level you have to place it. Okay, and this is the screen I am placing on the focus. Okay, क्या आ रहा है इमेज? देखो तो रीति का आ रहा है इमेज, है ना? और इमेज कैसा बनेगा? हाईली डिमिनिश्ड. द इमेज विल बी हाईली डिमिनिश्ड एंड इट विल बी रियल एंड इन्वर्टेड. नाउ यू ऑल ऑफ कैन ऑब्जर्व दैट द इमेज इज फॉर्मिंग ऑन द स्क्रीन एंड इट इज हाईली डिमिनिश्ड इन नेचर एंड द साइज ऑफ द इमेज इज व्हाट? The position of the image is at focus, the nature of the image is real and inverted, and the size of the image is highly. I am putting the object. Sir, ये बता दे कि highly diminished क्यों बनेगा? Highly diminished क्यों बनेगा? Yes, this is the question from sir. Okay, why the image is forming here highly diminished? Okay, this is the question. Anyone can answer from your side? Anyone can answer from your side? Question ये है कि जो इमेज बन रहा है वो बहुत छोटा बन रहा है साइज का, है ना? तो ऐसा क्यों हो रहा है, है ना? किसी के पास आंसर है? हाँ, बहुत दूर से आ रहा है इमेज, ऐसा छोटा बन रहा है. नहीं, यू हैव टू एक्सप्लेन द फिजिक्स बिहाइंड दिस. You have to explain the physics. ये तो हम लोगों को भी पता है कि दूर है ऑब्जेक्ट, हम लोग रखें. हाँ, नहीं नहीं, you have to explain the physics which is taking place here, the phenomenon. वो तो ठीक है, अभी देखो हम बता रहे तुम लोगों को, सुनो मेरा बात को ध्यान से, है ना? It is the not reason. देखो जो भी लाइट रे पैरेलल टू दिस मिरर आ रहा है ना, पैरेलल टू दिस मिरर आ रहा होगा, है ना? वो आफ्टर रिफ्लेक्टिंग फ्रॉम दिस मिरर इट विल कन्वर्ज ऑन द पॉइंट दैट इज फोकस, है ना? तो इफ आई एम पुटिंग दिस ऑब्जेक्ट इन इन्फिनिटी इन प्लेस ऑफ इन्फिनिटी, है ना, तो ये जो यहां से लाइट रे जो आ रहा है, द लाइट रे विच इज कमिंग टुवर्ड्स द मिरर इज पैरेलल, इज पैरेलल विथ रेस्पेक्ट टू विच? किसके रेस्पेक्ट में वो पैरेलल है? प्रिंसिपल एक्सिस के रेस्पेक्ट में वो पैरेलल होगा, है ना? वो प्रिंसिपल एक्सिस के रेस्पेक्ट में जो भी लाइट रे पैरेलल आएगा वो आफ्टर रिफ्लेक्शन फोकस से होकर गुजरता है, है ना? तो जो भी लाइट रे इस ऑब्जेक्ट से आकर इस मिरर पर टकरा रहा है वो आफ्टर रिफ्लेक्शन कहां से गुजर रहा है? फोकस से होकर गुजर रहा है ना? और फोकस से होकर गुजर रहा है तो वहां पे एक साथ बहुत सारा रेज जो है टकरा रहा है ना, और वहां पे जो इमेज का फॉर्मेशन हो रहा है वो कैसा हो जा रहा है? छोटा हो जा रहा है ना? इस मिरर को हम लोग कन्वर्जिंग मिरर के नाम से भी जानते हैं, है ना? तो इस मिरर का काम क्या है कि जो भी लाइट रे पैरेलल आ रहा है उसको एक पॉइंट में, है ना, मिनिमम सरफेस एरिया उस पर कन्वर्ज करना है उसको, है ना? तो इसीलिए जो इमेज यहाँ पे बन रहा है वो हाईली डिमिनिश्ड नेचर का बन रहा है. नाउ आई एम पुटिंग दिस ऑब्जेक्ट, वेयर वी विल पुट दिस ऑब्जेक्ट नेक्स्ट? वेयर? सेंटर ऑफ कर्वेचर. नाउ द ऑब्जेक्ट इज प्लेस्ड एट सेंटर ऑफ कर्वेचर, यहाँ पे रख देते हैं हम लोग इसको, है ना? द इमेज विल फॉर्म्ड वेयर? एट सेंटर ऑफ कर्वेचर, है ना? सेंटर ऑफ कर्वेचर भी इमेज बनेगा सेंटर ऑफ कर्वेचर पर ही. देखते हैं जरा बनता है कि नहीं. इस पे लग मत जाना, जरा इसको ये करो, है ना? अब जरा लगाओ उसको, देखो तो यहाँ पे सेंटर ऑफ कर्वेचर पे लगाना है स्क्रीन को. हाँ, क्या नहीं आ रहा? अच्छा, ठीक है अब. हाँ, आएगा आएगा, थोड़ा सा पोजीशन उसका बस ये लहकना जाए. है ना?
और इमेज जो बनेगा वो कैसा बनेगा, सेम साइज़ का बनेगा, है ना। आप लोग देख पा रहे हैं, तुम लोग देख पा रहे हो जी इधर से? नहीं देख पा रहे, तो तुम लोग में से पांच है ना, पांच इधर आके देख लो, आके देख लो इधर से। जिसको नहीं दिख पा रहा है अपने अपने जगह से, वो वन बाय वन आके देख ले, है ना। सेम साइज का इमेज बन रहा है हम लोगों का, यस बेबी, ओके सर। है ना, देखते होंगे कि जब फोन का हम लोग फ्लैश लाइट जलाते हैं तो उसका जो लाइट है वो इस तरह से फैल जाता है, है ना। जबकि टॉर्च का जो लाइट होता है एक बीम ऑफ लाइट, पैरेलल बीम ऑफ लाइट क्रिएट करता है ना, तो वहां पे एक कनकेव रिफ्लेक्टर का यूज होता है, बट फ्लैश लाइट में एक कनकेव डाइवर्जेंस का यूज होता है वहां पे, है ना। ये कनकेव लेंस का वहां पे यूज होता है ना, जो लाइट रेज को क्या करता है, स्प्रेड कर देता है, है ना, और मैक्सिमम एरिया को वो लाइट करने का प्रयास करता है, है ना। तो द बिगेस्ट यूज ऑफ दिस लेंस इन आवर डेली लाइफ दैट इज इन द फ्लैश लाइट ऑफ आवर मोबाइल कैमरा होगा, वो एक ऑब्लिक लाइन होगा, मीन्स रे होना चाहिए, ऑब्लिकली इंसिडेंस होना चाहिए, है ना, है कि नहीं है। अगर वो परपेंडिकुलर इंसिडेंस हो जाएगा तो क्या होगा, कोई बताएगा? रिट्रेस कर जाएगा। देखो यहाँ पे दिख रहा है किसी को रिफ्रैक्शन, सामने आके देखो वन बाय वन, सामने आके वन बाय वन देखो, हाँ ठीक है, सामने आकर वन बाय वन देखो, सब कैमरा वाले भी देख लोगे जी आके, मैं दिख रहा तुमको तो सब दिख रहा है वहाँ से। देखो ये थोड़ा सा मीन्स क्या बोला जाता है, बस थोड़ा थोड़ा दिख रहा है ना, हाँ ठीक है। और ये लाइट जो है कहीं निकल भी रहा, ठीक है, तो यहाँ पर लाइट का जो है वो बेंडिंग हो रहा है, तुम लोग इस चीज़ को यहाँ से ऑब्जर्व है कि नहीं है, है ना। दिस इज़ अ पैरेलल बीम ऑफ लाइट, ठीक है, एक रे दूसरा रे, दो रे जा रहा है इसमें, है ना। अब इस ये कन्वेक्स मिरर मीन्स कन्वेक्स लेंस है, इसके फोकस वाले पोजिशन में हम स्क्रीन को रखे हैं, ठीक है। हम लोग जानते हैं कि जो भी पैरेलल लाइट रेज इस कन्वेक्स लेंस से रिफ्रैक्ट होगा वो आफ्टर रिफ्रैक्शन कहाँ पे जाके मीट होगा, वो फोकस पे, है ना। तो द पैरेलल बीम ऑफ लाइट विल कन्वर्स ऑन द फोकस पॉइंट, है ना। स्क्रीन को जरा एडजस्ट करो जी, इसी को एडजस्ट कर दो, हाँ करो, थोड़ा सा आगे पीछे करो ना, वो थोड़ा सा मोटा पतला है, उधर मत ले जाओ, इधर ले आओ, है ना, ये हो गया हो गया, हाँ ठीक है, ठीक है, ठीक है ना। देखो ये तुम लोग कन्वर्जिंग ऑफ लाइट का देखो यहाँ पे, है ना, कन्वर्जिंग ऑफ लाइट। इस लेंस को हम लोग कन्वर्जिंग लेंस के नाम से भी जानते हैं, और यहाँ पर तुम लोग आके ऑब्जर्व कर सकते हो कि द लाइट रेज इन कन्वर्जिंग दैट पॉइंट दैट इज फोकस, है ना, है ना। थोड़ा सा उसको दूर करो तो रीति का, इधर से तो बड़ा लग रहा है, इमेज बड़ा दिख रहा है, कौन सा इमेज, नहीं छोटा दिखेगा, ये देखो, है ना। यहाँ पर जो है दो लाइट रे का जो है डिफरेंस देखो, डिस्टेंस बिटवीन टू लाइट रेज, और वहाँ स्क्रीन पे देखो, है ना, वो डाइवर्जेंस नेचर का है। कंडीशन, इस ऑब्जेक्ट को कहां पे रख रहे हैं, कन्वेक्स लेंस के सेंटर ऑफ कर्वेचर दैट इज 2F पॉइंट, है ना, कन्वेक्स लेंस के सेंटर ऑफ कर्वेचर दैट इज 2F पॉइंट, है ना। और जो ऑब्जेक्ट 2F पॉइंट पे होगा उसका एक सेम साइज का इमेज हमको दिखेगा, है ना, और पोजीशन ऑफ द इमेज क्या होगा वो भी सेंटर ऑफ कर्वेचर पे ही दिखेगा, है ना, इक्वल साइज का होगा और वो रियल एंड इन्वर्टेड होगा, है ना, रियल एंड इन्वर्टेड होगा। तो देखो ये स्क्रीन पे जो है 2F पोजीशन पे ये स्क्रीन लगा हुआ है, यहाँ पर जो है इस ऑब्जेक्ट का एक इमेज बन रहा है जो कि सेम साइज का इमेज है, और ये रियल और इन्वर्टेड है ना। रियल इमेज को हम लोग स्क्रीन पे लेते हैं, देख पाते हैं, है ना, ऑब्जेक्ट
कहाँ पे बनेगा इमेज? इमेज कहाँ पे बनेगा वो तो बताओ, स्क्रीन को सेट करना होगा ना वहाँ पे। कहाँ पे बनेगा इमेज? कहाँ पे बनेगा? जब फोकस में हम रखेंगे किसी ऑब्जेक्ट को तो इमेज कहाँ पे बनेगा? इमेज कहाँ पे बनेगा रितिका? फोकस टू में। वो इन्फिनिटी पे बनेगा, देखो यहाँ पे वो इमेज नहीं बन रहा, ठीक है देखो, है ना, नहीं बनेगा वो, देखो है ना, वो इन्फिनिटी पे बनेगा, कहीं ना कहीं बहुत बड़ा इमेज और फोकस के बीच में रखेंगे तब कैसे बनेगा इमेज? बिहाइंड द ऑब्जेक्ट बनेगा, है ना, बिहाइंड द ऑब्जेक्ट मीन्स उधर से जो इमेज दिखेगा वो कहाँ से देख पाएंगे? ये स्क्रीन पे ऑब्टेंड नहीं होगा, है ना, ऐसा इमेज स्क्रीन पे नहीं मिलेगा, ये वर्चुअल और कैसा इमेज बनेगा? इरेक्ट इमेज बनेगा, है ना, तो इस